يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حكي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون کیا زمین اور آسمان کی سلطنت پر انہوں نے غور نہیں کیا اور اللہ نے جو کچھ بھی پیدا کیا ہے کیا انہیں کچھ بھی نظر نہیں آتا اور کیا انہیں یہ بھی اندیشہ نہیں کہ ہو سکتا ہے کہ ان کی مدت قریب آ گئی پھر وہ کون سی بات ہے جس کے بعد یہ لوگ ایمان لا سکتے ہیں اے رسول جس کو اللہ گمراہ کرے اس کے لیے کوئی ہدایت دینے والا نہیں ہے تم ان کو ان کی سرکشی میں وہ اللہ ان کو ان کی سرکشی میں یوں ہی بھٹکتا چھوڑ دیتا ہے یہ لوگ پوچھتے ہیں کہ وہ آخر گھڑی کب آئے گی آپ ان سے کہیں اس کا علم تو میرے مالک کے پاس ہے وہ اس کا وقت کسی پر ظاہر نہیں کرے گا مگر وہ خود ہی لیکن یہ ہے کہ وہ وقت زمین اور آسمان کے اوپر بھاری پڑ رہا ہے وہ تم پر اچانک ہی آئے گا یہ اس کے بارے میں پوچھتے ہیں اس طرح جیسے تم اسی کی کھوج میں لگے رہتے ہو تم ان سے کہو کہ اس کا علم اللہ کے پاس ہے لیکن اکثر لوگ یہ نہیں جانتے تم ان سے کہو کہ میں تو اپنی جان کے لیے بھی نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہوں ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے اور اگر ایسا ہوتا کہ میں غیب جانتا ہوتا تو یقیناً میں بہت سی بھلائی جمع کر لیتا اور برائی مجھے چھو بھی نہ پاتی میں تو صرف ایک خبردار کرنے والا ہوں اور ایک بشارت دینے والا ہوں ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں جو آیات میں نے آج پڑھی ہیں اس میں پہلی آیت کی تشریح میں پچھلے دس میں کر چکا ہوں آپ کے سامنے کہ کیا یہ لوگ زمین اور آسمان کی بادشاہت کو نہیں دیکھتے زمین میں جو حیرت انگیز نظام کائنات میں جو نظر آتا ہے کیا ان کو نظر نہیں آتا آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ سے آیات سے جو سلسلہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے بہت سے نام ہیں جو اللہ کی صفات کو بتاتے ہیں تم اللہ کے وہی نام اپناؤ جو اللہ کی صحیح صفات کو ظاہر کرتے ہیں اور اللہ نے فرمایا تھا کہ دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں جو حق کے اوپر رہتے ہیں حق کے اوپر چلتے ہیں اس کے متعلق نظام قائم کرتے ہیں یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں لیکن جو لوگ ہماری آیتوں کو جھٹلاتے ہیں بظاہر کامیاب نظر آتے ہیں ان کو تو ہم صرف ڈھیل دے رہے ہیں اچانک پکڑنے کے لیے اور یہ کہ دنیا میں سب الٹپ نہیں چل رہا ہے حق اور باطل سچ اور جھوٹ الٹپ نہیں چل رہا ہے کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں زمین آسمان کا نظام کتنا مضبوط ہے اس میں کوئی چیز بھی الٹپ نہیں ہے دنیا میں حق اور باطل اور سچ اور جھوٹ الٹپ کیسے ہو سکتے ہیں تو کیا یہ کائنات کو بھی نہیں دیکھتے اور کیا ان کے دل میں اس بات کا بھی اندیشہ نہیں آتا کہ موت تو بہرحال برحق ہے اور ایک وقت آنا ہے خدا کے عذاب آ سکتے ہیں قیامت برحق ہے انہیں کسی اجل کا انتظار نہیں ہے کیا اس کا اندیشہ بھی نہیں ہے خطرے کے معاملات میں منطق پر عمل نہیں کیا جاتا بلکہ اندیشے کے اصول پر عمل کیا جاتا ہے تو کیا انہیں اندیشہ ہے اور نہ ان کی عقل میں کوئی بات آتی ہے یہ بات تھی جو پچھلی آیت میں کہی گئی تھی جہاں پر یہ بات ختم ہوئی تھی اب ظاہر بات ہے کہ اللہ نے ایک سوال پر اس آیت کو چھوڑا تھا کہ پھر آخر کس طرح سے یہ لوگ ایمان لائیں گے کبھی یہ حدیث من بعدہ یؤمنون جو لوگ نہ منطق نہ دلائل سے مانتے ہوں نہ جن کو کائنات نظر آتی ہو اور نہ وہ لوگ جنہیں اپنے
अंजाम का अंदेशा हो उन्हें आखिर कौन समझाएगा और कैसे समझ में आए, जिन्हें यह भी एहसास नहीं कि मरने के वो किसी दिन मर जाएंगी और अपनी सारी कामयाबियां लेकर किसी कब्र के गड्ढे में सो जाएंगी। इस बात का भी जिन्हें अंदेशा नहीं है और जो इस बात को भी नहीं समझते कि कब पता नहीं खुदा का दस्ते गजब उन्हें पकड़ ले उनके अमाल के नतीजे में, इसका कोई खौफ उनको नहीं है। और जो कायनात के अंदर नज़्म इंतजाम को नहीं देखते, किसी तरह से भी बात उनकी समझ में नहीं आती, तो किस तरह उनको समझाएंगे? कभी यही हदीस इमादून आखिर किस तरह वो समझेंगे? इस सवाल पर अल्लाह तआला ने इस आयत को छोड़ा था। अब जाहिर बात है कि एक ऐसी चीज है जो हुजूर अकदस अलैहिस्सलाम तस्लीम के दिल में अफसुर्दगी पैदा कर सकती है। मैं तो कार्य रिसालत के लिए उठा हूं, मैं तो इतने सदमे उठा रहा हूं, मैं तो इतने जख्म झेल रहा हूं दुनिया को हक का पैगाम पहुंचाने के लिए, लेकिन ये लोग किसी बात से समझने वाले नहीं, ये अपनी जिंदगी का ढर्रा बदलने के लिए तैयार नहीं है। न इन्हें अंदेशा परेशान करता है, न इनकी मंतिक, न इनकी अकल इनको समझाती है। तो वो जिनके दिल में सारी इंसानियत के दर्द है, जाहिरी के सूरत हाल से किस कदर परेशान हो, कैसा उनके दिल में गम और कैसा दर्द होगा, तो उसके लिए बतौर तसल्ली अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, मैं यज़ुल्लाहु फला हादिया, जिन्हें बर्बाद ही होना है उनका क्या गम, अल्लाह जिसको गुमराह कर दे उसको कौन हिदायत दे सकता है। मैं यज़ुल्लाहु फला हादिया, अल्लाह जिसको गुमराह कर दे उसको हिदायत देने वाला कौन है। ये एक तरह से गोया के हसरत के भी अल्फाज है, अफसोस भी है बंदों की हालत पर, जो कुरान करीम में जगह जगह किया गया है, या हसरतन अल इबाद मा यातीहिम मिन रसूलिन इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन, खुदा के रसूल हर तरह समझाते हैं, मिसालें देते हैं, वाकयात बताते हैं, कायनात के ऊपर नजर दौड़वाते हैं, आपके दिल को टटोलते हैं, आपके हिस्सियात को आपकी नफ्सियात को जगाते हैं, इसके बावजूद बात अगर समझ में नहीं आती और इंसान हक की दरियाफ्त नहीं करता तो ये कितने अफसोस की बात है। इंसान अपनी तबाही और बर्बादी की तरफ मुस्तकिल बढ़ रहा है, बर्बाद होना चाहता है, कामयाबी की राह को नहीं अपनाता, इससे बड़े अफसोस की बात क्या हो सकती है। और फिर ये हुजूर अकदस अलैहिस्सलातु तस्लीम के लिए कितने अफसोस की बात है कि आपकी तमाम जिंदगी की जद्दोजहद, परेशानियां जो दुख आप बंदगाने खुदा के लिए उठाते हैं, उसके बाद लोग राह हिदायत को नहीं पाते। तो अल्लाह ने एक हसरत का जुमला इरशाद फरमाया और फरमाया कि ये तसल्ली भी इसमें है कि ये सारा तो इनकी तकदीर है, इनका मुकद्दर है, इनको इसी राह पर चलना था और ये यही इनका अंजाम था, इसमें तुम्हारा कोई दोष नहीं है। तुम्हारा मतलब बता देना था, हक का पहुंचा देना था, दलाइल को पेश कर देना था, कायनात की तरफ तवज्जो दिला देना था, सब बातें खोल खोल के तारीखें पिछली कौमों की, तुम्हारे अंदर आफाक में जो निशानियां हैं वो सब तुमको बता देना, यही तुम्हारा काम था ए रसूल अलैहिस्सलातु तस्लीम, तुमने अपना काम अंजाम दे दिया है। दुनिया अगर गुमराह होना चाहती है, भटकना चाहती है, बर्बाद होना चाहती है, लोग अगर अपने अंजाम को पहचानना नहीं चाहते हैं तो इस पे आपको अफसोस करने की जरूरत है। मैं युग़िल्लाहु फलाह दियाला वयज़रहु फी ज़ुग़यानिहिम यअमहून, अल्लाह ताला तो उनको भटकने के लिए छोड़ देता है, ऐसे लोगों को भटकने के लिए अल्लाह तआला छोड़ देता है। खुदा गुमराह नहीं करता है, खुदा भटकने के लिए छोड़ देता है। जो खुद ही गलत राह इख्तियार करते हैं अल्लाह भी उनके पैर रोकता नहीं, भटकना चाहते हैं तो भटकने के लिए छोड़ देता है, ये अल्लाह का उसूल है। खुदा ताला तकवीनी एतबार से उनके पैर नहीं पकड़ता है, ये नहीं होता कि आदमी गलत राह पर चले तो उसके पैरों पर फालिस गिर जाए, ऐसा नहीं होता है। खुदा ताला इंसान जिस राह पर चलना चाहता है उस राह पर उसको छोड़ देता है, हक की राह पर चलना चाहता है तो हक की राह पर उसको सहूलतें देता है, बातिल की राह पर चलना चाहता है तो वहां पर छोड़ देता है। बेटा रसूल आ चुके हैं, किताबें नाजिल हो चुकी हैं, खुदा की हुज्जत तमाम हो चुकी है, अब कोई जरूरत नहीं है कि पैरों में जंजीरें डाली जाएं और जबरदस्ती सच्चाई की तरफ चलाई जाए। समझाने के लिए सब कुछ मौजूद है, खुदा के दलाइल, खुदा की कायनात, खुदा के रसूल, खुदा की किताबें, इंसान का अपना अंजाम। और ये है कि इस हकीकत का कोई इनकार नहीं कर सकता कि मुझे मरना है, मेरी जिंदगी बहुत महदूद। इसके बाद इंसान की सरकशी खत्म नहीं होती, इंसान का दिमाग दुरुस्त नहीं होता, इंसान सबक नहीं लेता अपने गुजरे हुए लोगों से। आए दिन उसके अजीज अकारीब उसके सामने मरते हैं, आए दिन वो कब्रिस्तानों से गुजरता है, आए दिन लाशें उसके सामने से गुजरती हैं, हादसात उसके सामने होते हैं, इसके बावजूद फिरौन बनकर दुनिया में जीता है। तो खुदा ताला भी ऐसे लोगों को उनकी गलत राह पर भटकने के लिए छोड़ देता है। वह जरूर की तो नहीं याद होगी यस अलूनकानी सात याना मुरसाहा, तुमसे पूछते हैं रसूल, ये मजाक कर करके पूछते हैं
कब आएगी वो घड़ी जिसका तुम बहुत डराते रहते हो? यस अलून कानी साथ, वो घड़ी कोई भी घड़ी हो सकती है, वो मौत की घड़ी भी हो सकती है, जो अभी शुरू में कहा कि इन्हें डर नहीं लगता कि कभी इनका वक्त आ जाए। मौत की घड़ी भी हो सकती है, वो अजाब की घड़ी भी हो सकती है, जिसको रसूल खुदा ने इरशाद फरमाया कि जो लोग अल्लाह के पैगाम हक का इनकार करेंगे उनके ऊपर अल्लाह के अजाब नाजिल होंगे। अजाब की घड़ी भी हो सकती है और वो कयामत की घड़ी भी हो सकती है, जो भी उनका वक्त बर्बादी का मुकर्रर है, उनका अय्यन, उसके बारे में आपसे ये सवाल करते हैं कि आखिर वो कब आए। अय्याना मुरसा, पूछते हैं आखिर वो आती क्यों नहीं है? हम तो आपके अजीज करीब हैं, मजाक मजाक कर करके हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा करते थे, मजाक के अंदाज में पूछते थे। आप जो खौफनाक बातें करते रहते हैं, जहन्नम में लोग जलेंगे, सांप बिच्छू उन्हें काटेंगे, आग के अंगारे उनके ऊपर बरसेंगे, खौलता पानी पीना पड़ेगा, ये खौफनाक दिन आखिर आएगा कब, ये भी तो बता दीजिए। उसका दिन तारीख भी तो मुतय्यन करके बताइए कि वो कब आएगा। अगर आना है तो उसकी हम कुछ तैयारी वैयारी कर लें। हुजूर से कहते थे कि हम तो आपके रिश्तेदार हैं, हमें तो बता दीजिए कम से कम, इतना क्यों छुपा रखा है, हमें तो बता दीजिए। अय्याना मुरसाहा में खुद एक तंज मजाक है। मुरसा कहते हैं जहाज के लंगर अंदाज होने रुके। बिस्मिल्लाह मजरिहा व मुरसाहा इन्ना रब्बी लगफूरुर रहीम। हजरत नूह अलैहि सलाम ने अपनी कश्ती को छोड़ा तो कहा कि बिस्मिल्लाह मजरिहा व मुरसाहा, अल्लाह के नाम से है इसका चलना, अल्लाह के नाम से है इसका ठहरना, लंगर अंदाज होना। तो पूछते हैं कि कयामत का मुरसा यानी कयामत का लंगर कब पड़ेगा आखिर? जहाज तो बहुत बड़ा है लेकिन कहाँ अटक गया है ये जहाज, इसका लंगर क्यों नहीं पड़ रहा है, रुक क्यों नहीं रहा? बहुत बड़ा जहाज जिसे तुम डराते रहते हो, ये जहाज अटक के कहाँ रह गया, आता क्यों नहीं है? ये अजाब का दिन जिसका तुम हमसे वादा करते रहते हो, ये आता क्यों नहीं, कब आएगा आखिर, क्यों नहीं आता? उसका दिन तारीख मुतय्यन करके कुछ तो हमें बताओ। यस अलूनका अनिस साअत अय्याना मुरसाह, कुरान करीम में दूसरी जगह कहा गया फीमा अंत मिन ज़िक्राहा, तुम्हारा इससे ताल्लुक ही क्या है रसूल, इला रब्बिका मुंतहा, ये सारे उमूर तो तुम्हारे रब के हवाले, ये सब तो तुम्हारा रब जानता है, कब क़यामत को आना चाहिए कब क़यामत को नहीं आना चाहिए। फीमा अंत मिन ज़िक्राहा इला रब्बिका मुंतहा, ये सारे उमूर तुम्हारे रब के हवाले है। तो आपसे पूछते हैं जरा हमें बता दीजिए अय्याना मुरसाहा कि इस जहाज का लंगर आखिर कब पड़ेगा, ये स्काईलैब कब गिरेगा हमारे ऊपर? अय्याना मुरसाहा, ये स्काईलैब आखिर गिरेगा कब, अचानक जो गिरने वाला है, इसका जरा तारीख तो बता दीजिए। यस अलूनक अनि साअत अय्याना मुरसाहा, आपसे पूछते हैं कि ये जो तुम साथ जिस घड़ी से तुम हमें डराते रहते हो, आखिर इसका लंगर कब पड़ेगा आकर के? कुल इन्नमा इल्मुहा इंद रब्बी, आप इनसे कहें ए रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मेरे मालिक के पास है उसका इल्म, जो मेरा मालिक है, जो मेरा आका है, जो मेरा रब है, उसके पास है इसका इल्म, कब ये कयामत का दिन आएगा, कब इसका लंगर पड़ेगा, कब ये तबाही का लश्कर तुम पर नाजिल होगा, इसका इल्म अल्लाह के पास है, अल्लाह ने इसको छुपा लिया है, वो जाहिर नहीं कर रहा है। अल्लाह ने इसको इसलिए छुपा लिया है कि अगर वो जाहिर कर दे तो जो शोक चश्म है अगर उसमें जमाना फासला दराज है तो कह देंगे अभी तो बहुत दिन है कयामत के आने, और अगर करीब है तो दहशत के मारे हम जिंदगी के उमूर अंजाम न दे पाएंगे। इसलिए अल्लाह ताला ने किसी मसलहत की वजह से उस पर पर्दे डाल दिए, उसका दिन तारीख मुतय्यन करके बताया नहीं। इन्नमा इल्मुहा इंद रब्बी, लेकिन उसकी अलामात उसकी निशानियां तो जाहिर, उसकी निशानियां तुमको भी मालूम है, उसकी तारीख का कतई इल्म तो अल्लाह के पास है, लेकिन उसकी अलामतें और उसकी निशानियां तो जाहिर, हर एक को मालूम है, क़यामत अहदीस के अंदर मजकूर है उसकी निशानियां। हुजूर अकदस अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अहदीस में इरशाद फरमाया क़यामत की निशानियों के बारे में, जो कुछ भी इशारे आपने फरमाए हैं वो सब तो हम अपनी आंखों से देखते जा रहे हैं। क़यामत करीब आ रही है तो हमें पूरी कायनात इस बात की शहादत दे रही है। हुजूर ने इरशाद फरमाया कि मैं क़यामत के साथ इस तरह मबूस किया गया हूँ, कहा जैसे मेरी दोनों उंगलियां हैं, एक उंगली ये है एक उंगली ये है, मेरी बेसत और क़यामत में ऐसी खुद दूर नहीं है, कयामत करीब है, कायनात का जो तवील अरसा गुजर चुका है उसके मुकाबले में कयामत बिल्कुल करीब है। बज़ाहिर हमें दूर लगे लेकिन जितना तवील अरसा गुजर चुका है उसके मुकाबले में करीब है। यहाँ से आप दिल्ली के लिए जाएं तो गाजियाबाद अगर आ जाएगा तो आप कहेंगे कि दिल्ली करीब आ गया है, हालांकि वो गाजियाबाद वालों के लिए करीब नहीं है। उस एतबार से कि जो वक्त गुजर चुका है, अलामात जो हमारे हुजूर ने इरशाद फरमाई हैं सारी एक के बाद होती आ रही हैं। आपने इरशाद फरमाया मसलन कयामत की अलामतों में कि जब तुम देखो तुम देखो कि कल तक जो लोग बकरियां चराते थे
آج وہ بلڈنگوں کی اونچائی میں ایک دوسرے سے مقابلہ کر رہے ہیں تو تم سمجھنا کہ قیامت قریب آئی۔ حضور نشاد فرمایا وَأَن تَلِدَ الْأَمَةُ وَرَبَّتَهَا، آپ نشاد فرمایا تم دیکھو کہ ماؤں کی بیٹیاں سر چڑھ کر آقا بن جائیں، ماؤں کو اپنی باندیاں بنا لیں تو سمجھنا کہ قیامت قریب آئی۔ اور آپ نے شاید فرمایا جب کسی قوم کے سردار اس بنا پر بنائے جائیں، ضرر کی بنا پر، اس لیے عزت نہ کی جائے کہ ہمیں نفع پہنچائیں گے بلکہ اس لیے عزت کی جائے کہ کہیں ہمیں نقصان نہ پہنچا دیں، تو تم سمجھنا کہ قیامت قریب آئی۔ ضرر کے اندیشے سے جب قوم کی لیڈر یا قوم کے زعما ان کے سب سے زیادہ جو فاسقین ہوں، جو سب زیادہ ان کے اندر کردار کے گئے گزرے لوگ ہوں، وہی ان کے رہنما بن جائیں، تو یہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ قیامت قریب آئی۔ آپ نے شاید فرمایا ساری علامات تم اپنی آنکھ سے دیکھ رہے ہیں۔ آپ نے شاید فرمایا کہ جب تم دیکھو کہ عورتیں بختی اونٹوں کی طرح سے اپنے بال بنائے پھرتی ہیں جیسے اونٹ کا کوہان ہوتا ہے، تو یہ اس بات کی علامت ہوگی کہ قیامت قریب ہے۔ آپ نے شاید فرمایا کہ جب تم دیکھو کہ عورتیں ایسے کپڑے پہنے کہ بظاہر وہ لباس ہو لیکن اس کے باوجود وہ برہنہ ہی لگیں، تو سمجھنا کہ قیامت کاسیات و عاریات، تو سمجھنا کہ قیامت قریب ہے۔ اور آپ نے فرمایا جب تم در و دیوار سے نغمے پھوٹتے سنو تو سمجھنا کہ قیامت قریب ہے۔ در و دیوار سے نغمے پھوٹیں اور جب تم دیکھو کہ ہر آنگن میں اور ہر کمرے کے اندر رقاصہ رقص کر رہی ہے تو سمجھنا کہ قیامت قریب ہے۔ تو رقاصائیں رقص کیسے کر سکتی ہیں ہر در و دیوار میں اور ہر طاق کے اندر اور ہر الماری میں، یہ کسی کی سمجھ میں نہیں آتا تھا، لیکن ہمیں دور جدید کی تمام چیزیں سمجھا رہی ہیں کہ یہ کس طرح سے ممکن ہے۔ ٹرانزسٹر ہر دور دیوار سے نغمے ابال رہے ہیں اور رقاصائیں ٹی وی کے واسطے سے ہر آنگن میں الماری میں ناچ رہی ہیں، لہٰذا یہ اس بات کی صاف علامت ہے کہ ہمارے حضور ماضی کے اندر جو کچھ دیکھ رہے تھے، جو کچھ بھی آپ بتا رہے تھے علامات، وہ سب کچھ مستقبل میں جو دیکھ رہے تھے وہ سب ہماری آنکھوں کے سامنے آ رہا ہے۔ آپ نے شاید فرمایا کہ آدمی اپنے گھر سے جائے گا اور واپس لوٹ کر آئے گا تو اس کے جوتے اس کو بتائیں گے کہ دن بھر اس کی بیوی کیا کرتی رہی ہے، اس کے جوتے اس کو بتائیں گے کہ دن بھر اس کی بیوی کیا کرتی رہی ہے۔ اور آج اس طرح کے جو ہے سمیع و بصری آلات جو ریکارڈ کر لیتے ہیں تمام سرگرمیوں کو، بینکوں میں لگے ہوئے وہ کیمرے جو ڈاکوں کی نقل و حرکت کو اور آوازوں کو ریکارڈ کر لیتے ہیں، ہمیں بتا رہے ہیں کہ مستقبل میں ایسے جوتے بن سکتے ہیں جو گھر کی ساری نقل و حرکت کو ریکارڈ کرتے ہیں۔ تو یہ سارے واقعات اور نہ جانے کتنی احادیث جو علامات قیامت کو حضور اقدس علیہ السلام نے میں بتایا، آپ نے فرمایا کہ ایسا جب تم دیکھو کہ آدمی اپنے دوست پر جان دے اور اپنے باپ سے شرمائے تو سمجھنا کہ قیامت قریب ہے۔ اپنے باپ سے شرمائے اور اپنے دوست کے اوپر جان دے، دوستوں کو اہمیت دی جائے اور باپوں کو گرایا جائے، تو یہ قیامت کے قرب کی علامت ہوگی۔ تو یہ سب کچھ چیزیں جو حضور نے فرمائی ان کے آئینے میں تو ہم قیامت کے قرب جھانک سکتے ہیں، قیامت کی قطعی تاریخ تو ہمیں معلوم نہیں ہے، کنفرم کوئی ڈیٹ ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن وہ علامتیں جس سے معلوم ہوتا ہے کہ قیامت ہمارے قریب آ رہی ہے، وہ ساری علامتیں ہیں آج ہم اپنی آنکھ سے دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ ہمارے حضور اقدس علیہ السلام کی رسالت کا اور آپ کی نبوت کا ثبوت ہے کہ آپ کے الفاظ ایسے حیرت انگیز طور پر صادق آتے ہیں آج کل کی تمام ایجادات اور تمام چیزوں کے اوپر، کہ حیرت ہوتی ہے کس طرح سے حضور اقدس علیہ السلام انسان کا ایک ایک عمل، انسان کی ایک ایک آواز کا آپ ریکارڈ کرنے کی بات کر رہے ہیں کہ موجود ہوگی۔ اور اس طرح کی کسی روز اگر بیان آیا تو تفصیل سے ساری احادیث پیش کروں گا میں کہ جدید سائنسی تحقیقات جتنی بھی ہیں سارے اشارے کے سارے اشارے ہمارے حضور کی احادیث کے اندر موجود ہیں، پورے کے پورے۔ یہ پوری علامات قیامت، یہ چاند ستاروں تک کا سفر، یہ آسمان کی تسخیر کرنے کی کوشش، یہ سمیع و بصری آلات، یہ انسان کے افعال و اعمال کو ریکارڈ کرنے والی مشینیں، یہ ساری چیزوں کے اشارے ہمارے حضور اقدس علیہ الصلوۃ والتسلیم کی احادیث کے اندر موجود ہیں۔ اور قیامت کے قرب کے اندر جو سیاسی صورتحال آپ نے بتائی ہے، وہ سیاسی صورتحال بھی آج تمام دنیا میں بن رہی ہے۔ قیامت سے پہلے آپ نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہودیوں اور عیسائیوں کا اشتراک ہوگا، یہودی ساری دنیا کی جمع ہو جائیں گے، اور ٹھیک اس جگہ آپ فرما رہے ہیں جہاں آج وہ جمع ہو رہے ہیں۔ حضور کے زمانے میں تو اسرائیل کا ملک نہیں تھا، یہ تو 1948 میں اقوام متحدہ کے اندر ایک ریزولوشن کے بعد بنا ہے، اور جتنے بھی آج وہاں کے مقامات ہیں، وہ عراق سے ملا ہوا سٹا ہوا علاقہ، وہ گولن ہائٹس، وہ شام سے ملا ہوا سیریا سے ملا ہوا علاقہ، وہ سارا تو جغرافیہ آج بنا ہے، وہ تو اس زمانے میں نہیں تھا۔ یہودی تو بکھرے ہوئے تھے، مدینے کے اندر موجود تھے، بنی نذیر، بنی قینقاع، لیکن حضور ارشاد فرما رہے ہیں کہ مسلمان ان کے مقابلے میں، یہودیوں اور عیسائیوں کے متحدہ اشتراک کے مقابلے میں مسلمان متحد ہوں گے، اور مسلمان یہودیوں کو شکست فاش دیں گے، یہاں تک کہ یہودی اگر پتھر کے پیچھے بھی چھپے گا تو پتھر بھی پکار اٹھے گا کہ اے مسلمان دیکھ، یہودی میرے پیچھے چھپا ہوا ہے، ایسی شکست فاش ہوگی۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام باب لدھ کے اوپر جا کر کے دجال کو ختم کر دیں گے،
वो बाबेलुत जो आज इसराइल का फौजी एयरपोर्ट है, जो हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में इसराइल था नहीं, वो यलुद एयरपोर्ट था नहीं, लेकिन सारे इशारे जो अहादीस के अंदर मौजूद हैं, ये इस बात की अलामत है कि मुस्तकबिल में जो कुछ पेश आने वाला था, हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह रिसालत उन सारी चीजों को देख रही, वो सब चीजें आपके सामने थी और वही सारी अलामत क़यामत है जो आपने बयान फरमाई। कुल इन्नमा इल्मुहा इंद रब्बी, तो आप फरमाते हैं कि उसकी कन्फर्म डेट तो अल्लाह के पास है, लेकिन अलामत तो हम देख सकते हैं, अलामत के जरिए तो हम क़यामत को पहचान सकते हैं, देख सकते हैं। ला युजल्लीहा लिवक्तिहा इल्लाहु, कब है उसकी कन्फर्म डेट, इसको अल्लाह ताला एक्सप्लेन नहीं करेगा, नहीं बताएगा, सिर्फ वही बताएगा, कोई और नहीं बताएगा। मैं कौन हूं बताने वाला, मैं क्यों बताऊं। ला युजल्लीहा लिवक्तिहा इल्लाहु, मसलहतें उसकी क्या है, अल्लाह के सामने है, अल्लाह ही उसका उसका डिक्लेरेशन करेगा, उसकी डेट जब आएगी तो सबको मालूम हो जाएगी, मुझसे पूछने की जरूरत नहीं है, मेरा बताना कोई रिसालत की दलील नहीं है, रसूल लाजमी तौर से क़यामत की डेट बताए ऐसा कहीं लिखा नहीं है, इसलिए मैं कुछ बताऊं ये कुछ जरूरी नहीं है, लेकिन ये कि अल्लाह खुद उसको बताएगा, उस तारीख को वाजे करेगा, बता देगा, ला युजल्लीहा खुल्लम खुल्ला सबके सामने आ जाएगी, खुल्लम खुल्ला आ जाएगी, लिवक्तिहा इल्लाहु, जब उसका वक्त आएगा वो सबके सामने आ जाएगी और खुद खुदा बताएगा। सकुलत फिस समावाति वल अर्ध, लेकिन ये है कि वो भारी पड़ रही है जमीन और आसमान, इरशाद फरमा रहे हैं, कुरान करीम कह रहा है और कितने बलीग अल्फाज बोल रहा है, सकुलत भारी पड़ रही है, भारी पड़ रही है जमीन और आसमान, सकुलत फिस समावाति वल अर्ध, भारी पड़ रही है, जैसे कि आप गिलास देखें, गिलास में पानी भर के आप उसके नीचे कागज रखकर उल्टा कर दें आप गिलास को, किसी भी वक्त वो जो है पानी नीचे गिर सकता है, थोड़ी एक आध सेकंड रोकता है उस पानी को, वो कागज गिलास गिलास पर कागज रख के पानी भर के अगर लौट दें, एक आध सेकंड रोकेगा उस पानी को, लेकिन वो किसी भी वक्त पानी नीचे गिर सकता है, सकुलत भारी पड़ सकता है किसी भी वक्त, जैसे हमला औरत होती है जिसका हमल उसके पेट में भारी पड़ता है, उसके लिए किसी भी वक्त वजह हमल हो सकता है, उसकी कोई डेट कन्फर्म नहीं होती कि कब हो जाएगा, ये किसी डॉक्टर को भी मालूम नहीं होता है उसका उसका सेकंड और उसका मिनट, खुद उस औरत को भी मालूम नहीं होता है उसका सेकंड और उसका मिनट, लेकिन ये तो मालूम होता है कि ऐसा होगा जरूर, ये तो मालूम होता है कि मेरे पेट में जो बोझ है इसका वजह हमल होगा जरूर, ये तो मालूम होता है, लेकिन उसकी कन्फर्म डेट मालूम नहीं होती है। जब एक हमल मुकम्मल हो तो वो किसी भी वक्त पैदाइश हो सकती है, इसी तरह से क़यामत कायनात के अंदर एक मुकम्मल हमल की सूरत में है, किसी भी वक्त वो पैदाइश हो सकती है, किसी भी वक्त वो आ सकती है, वो भारी पड़ रही है, ठीक है उसकी कंफर्म डेट मालूम नहीं है, लेकिन ये बात कंफर्म है कि वो आएगी जरूर, जैसे हामिला को मालूम होता है कि बच्चा उसके होगा जरूर, लेकिन किस टाइम किस मिनट किस सेकंड ये उसे मालूम नहीं होता, ठीक उसी तरह क़यामत किस मिनट किस सेकंड आएगी ये तो कंफर्म किसी को मालूम नहीं है, लेकिन पूरी कायनात की शहादत ये है कि ऐसा होगा। सकुलत फिस समावाति वल अर्ध ला ताअतीकुम इल्ला बख्ता, और वो तो अचानक आएगी, जब उसको आना होगा तो वो अचानक आएगी, कोई भी चीज जब भी भारी पड़ती है, जब भी जब वो सरप्राइज हो, जब वो अचानक आए तभी वो भारी होगा, तभी वो खौफनाक भी होगी, वो तो अचानक आएगी। ला ताअतीकुम इल्ला बख्ता, अचानक वो आएगी, अचानक तुमको पकड़ लेगी, घात में, कुरान करीम शाह फरमाता है घात में है, अचानक वो आएगी, तुम्हें एहसास शान गुमान भी नहीं होगा। हजरत अबू हुरैरा की हदीस है बुखारी शरीफ में, उन्होंने शायद फरमाया कि जब क़यामत आएगी तो ऐसी अचानक आएगी कि कपड़े के थान फैलाए हुए होंगे दुकानों पर लोग, और थानों की खरीदो फरोख्त हो रही हो, खाना खा रहा होगा आदमी और लुकमा उसके हाथ में होगा, मकान बना रहा होगा आदमी और ईंट उसके हाथ में होगी, ईंट उसके हाथ में होगी, तामीर कर रहा होगा हौज और अभी हौज मुकम्मल नहीं हुआ होगा, ये शक्ल होगी कि आदमी दूध दूह रहा होगा और अभी बाल्टी दूध से भरी नहीं होगी, कि अचानक क़यामत आ जाए, अचानक लाता एक सेकंड पहले किसी को शान गुमान भी नहीं होगा, और इस तरह से अचानक लाता अतीकुम इल्ला बख्ता, अचानक वो आएगी, की हदीस है कि लाता अतीकुम इल्ला बख्ता, वो अचानक आएगी, तो जाहिर अजीब सी बात लगती है कि अचानक किस तरह से आएगी, लेकिन इस दुनिया में हम देखते हैं अचानक जलजले आते हैं, ये एक छोटी सी क़यामत होती है जो दुनिया के अंदर आती है, उसका तजुर्बा हम अपनी आंख से करते हैं, हमें एहसास भी नहीं होता है, अचानक जलजला आता है, और जब ऊंचे आलिशान मकानात मुनहदिम हो जाते हैं, और जब इंसान मरी हुई मछलियों की तरह से पड़े होते हैं, और जब आगे भड़क जाती है और जमीन ऊंच नीच हो जाती है, तब इंसान की बेबसी का एहसास होता है, और खुदाए रब्बे कायनात जो है उसकी ताकत और अजमत का इंसान को अंदाजा होता है, एक जरा सा झटका इंसान की सारी ताकतें खींच लेता है, और इंसान एक मायूस एक बिल्कुल यानी कि बेताकत
जैसे इसके हाथ में कोई ताकत नहीं है, जैसे इस कायनात में उसकी कोई हैसियत नहीं है, कीड़े मकोड़े और हशरात बर्स की तरह पड़े होते हैं। उस वक्त मालूम होता है कि इस कायनात में अचानक ही जलजले पैदा होते हैं, कोई भी आतिशफिशा फट जाता है अचानक और आसपास की आबादियां तहोबाला हो जाती है, कोई भी आफत अचानक आती है। जलजला एक कयामत सोहरा है जिसका एक नतीजा हम कायनात में देखते हैं। ऐसे ऐसे जलजले दुनिया में आए हैं, चाइना में शिंघाई में जलजला आया, 8 लाख आदमी उसमें मारे गए, हिंदुस्तान में जलजला आसाम के अंदर आया, 1 लाख आदमी उसमें मारे गए, ईरान में जलजला आया, 1 लाख के करीब लोग उसमें मारे गए एक सेकंड के अंदर। इंसान की कोई हैसियत नहीं, इंसान के सारे साइंसी वसाइल, सारे असबाब, सारे मादी चीजें सब के सामने इंसान को कितनी कमाईगी का एहसास होता है कि अल्लाह रही अल्लाह कहार के सामने इंसान की कोई ताकत और कोई हैसियत नहीं। अचानक ख्वाबगाहों में लेटे हुए हैं, अपने एयर कंडीशन चल रहे हैं, प्रोग्राम चल रहे हैं। अभी उत्तरकाशी में जलजला आया तो लोग बैठे टेलीविजन के आगे, वीसीआर के आगे बैठे फिल्में देख रहे हैं और अचानक जलजला, अचानक मारे गए, पता भी नहीं चला। प्रोग्राम जो देखना शुरू किया था वो खत्म भी नहीं हुआ और अल्लाह के पास पहुंच गए। तो ये अचानक के तजुर्बे तो हमको कायनात में रोज होते रहते हैं, अगर यही तजुर्बा बड़े पैमाने पर हो जाए तो इसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं। इसलिए कि आप यकीन करें कि जिस कायनात में आप, जिस दुनिया जमीन पे आप रहते हैं, ये जमीन पे एक पतला सा छिलका है बस जिसके ऊपर आप रहते हैं, थोड़ा सा बस 10 किलोमीटर मोटा एक छिलका है जिसके ऊपर आप रहते हैं, बाकी पूरी जमीन पे दहकता हुआ आतिशफिशां है। ये एक डायनामाइट के ऊपर आप रह रहे हैं, जैसे डायनामाइट पे छिलका मंडा हुआ है बस इसके ऊपर आप रह रहे हैं। किस वक्त ये ब्लास्ट हो जाए आप कह नहीं सकते, कब फट जाए, ये तो खुदा की एजाज है कि इस डायनामाइट पे आप जिंदगी गुजार रहे हैं और मरते नहीं, खत्म नहीं होते। और फिर आसमान पर आप निगाहें उठाएं, ये हजारों हजार सितारे और सैयारे जो घूम रहे हैं, एक दूसरे से टकराते नहीं है, लड़ते नहीं है, क्या आप समझते हैं कि इनमें कोई टकराव नहीं हो सकता, कोई तसादुम नहीं हो सकता? ये निजाम शमसी जो बना है, साइंसदान ही तो कहते हैं कि कुछ सितारे टकराए थे उसके नतीजे में सूरज चांद बन गए। अगर एक बार ही एक्सीडेंट इस कायनात में हो चुका है तो दोबारा एक्सीडेंट क्यों नहीं हो सकता? ये सारे जो ऑर्बिट में अपने मदार में ऑर्बिट में घूम रहे हैं, ये किसी भी वक्त एक दूसरे से लड़ सकते हैं, टकरा सकते हैं, और उससे ऐसा एक्सीडेंट होगा कि जो करोड़ों अरबों एटम बमों के बराबर एक्सीडेंट होगा पूरी कायनात के अंदर, ये किसी भी वक्त हो सकता है। अभी सूरज ग्रहण हुआ, आपने देखा सूरज ग्रहण हुआ, क्या चीज होती है सूरज ग्रहण, कैसा खौफनाक वक्त होता है ये कायनात के लिए। यही सूरज ग्रहण किसी भी दिन कयामत में तब्दील हो सकता है, यही कयामत में तब्दील हो सकता है। हुजूर अकदस अलैहिस्सलाम तस्लीम, इसलिए जब कभी सूरज ग्रहण होता था तो आप खौफ से लर्जा बरंदाम हो जाते थे और आप कहते थे कि कयामत अचानक आएगी, यही सूरज ग्रहण कयामत में तब्दील हो सकता है। आजकल के जो लोग मजाक उड़ाते हैं, कहते हैं कि इतना क्यों डरते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सूरज ग्रहण तो सीधी सीधी एक तबियाती हकीकत है, एक चांद सामने आ जाता है सूरज के, उसका परछावा सूरज के ऊपर पड़ जाता है, कोई सूरज मर थोड़ी जाता है, कत्ल थोड़ी हो जाता है, कट छोड़ी जाता है, ये तो सब पुराने अवाम खराफात है। साया जैसे पड़ता है, चिराग हमने जलाया और इसका हमारे माइक का साया पड़ रहा है सामने, वैसे साया पड़ता है चांद का सूरज के ऊपर, इसमें कौन सी डरने की बात है, कौन सी इसमें परेशान होने की बात है कि हुजूर नमाज कुसूफ पढ़वा रहे हैं, डर रहे हैं। एक बार तो आप इस कदर खौफजदा हुए कि आपने अपनी चादर मुबारक के बजाय कुर्ता ओढ़ लिया, आपने घबराहट हुई और रंग आपका फक हो गया, पीला आपका रंग पड़ गया और आप फौरन मस्जिद में चले गए और अल्लाह के हुजूर सजदा रेज हो गए। तो आजकल के साइंसदानों की समझ में नहीं आता है कि एक शेडी तो पड़ रहा है सूरज के ऊपर, इसे इतना घबराना क्यों, इसे इतना परेशान होना क्यों। लेकिन ये आज खुद ही बता रहे हैं कि बात इतनी सीधी सादी नहीं है, खाली एक शेड की बात नहीं, खाली एक साया नहीं है। आपने कभी सोचा आखिर ऐसा क्यों होता है, सूरज ग्रहण हो क्यों जाता है, किस लिए हो जाता है, पूरा सूरज छुप क्यों जाता है? इसी साल आपने देखा डायमंड हार्बर में, कलकत्ता में मुकम्मल सूरज छुप गया, मुकम्मल इलाहाबाद में पूरा सूरज छुप गया, इरादतगंज के अंदर राजस्थान में पूरा सूरज छुप गया, आखिर ऐसा क्यों हुआ, क्यों छुप गया? इस पर कभी आपने गौर किया? सूरज तो बहुत बड़ा है, सूरज तो बहुत बड़ा है, जमीन चांद के मुकाबले में बहुत बड़ा है, सूरज जमीन के मुकाबले में बहुत बड़ा है, सूरज सैकड़ों गुना बड़ा है। ये किस तरह मुमकिन हुआ कि छोटे से चांद ने इतने बड़े सूरज को ढांप लिया, ये कैसे मुमकिन हुआ? आपको नजर नहीं आया, खाली उसका सिरा आपको नजर आता रहा, मुकम्मल जो है कंप्लीट उसको कैसे ढांक लिया, छोटे सूरज ने इतने बड़े, छोटे चांद ने इतने बड़े सूरज को कैसे ढांक लिया, क्यों हुआ? ये एक अजीब गरीब खुदा की निशानी, जैसे हुजूर निशात फरमाया कि ये सूरज ग्रहण जो है आयतुम मिन आयतिल्लाह, अल्लाह की एक निशानी है। निशानी इसमें यह है, जाहिर बात है कि दोनों के साइज में बहुत बड़ा फर्क है, चांद इतना सा है और सूरज बहुत बड़ा है, उसको ढांपेगा कैसे? सूरज चांद से 400 गुना बड़ा है अपनी जिसामत के अतबार से, 400 गुना बड़ा है।
लिहाजा जरूरी है कि वो जमीन से चांद जितना दूर है उससे 400 गुना ज्यादा दूर होना चाहिए, तभी मुकम्मल सूरज ग्रहण हो सकता है। और ये खुदा की एक निशानी है कि खुदा ने ठीक 400 गुना दूरी पर रखा है सूरज को। सूरज 400 गुना दूर है, जमीन उससे 400, सूरज चांद उससे 400 गुना छोटा है, और इसलिए दोनों का साइज एक हो जाता है और इसलिए सूरज ग्रहण हो जाता है। यानी जितना छोटा जमीन, जितना उसका साइज है जिस एतबार से, उसी एतबार से खुदा ने मसाफत रखी है। और जो अगर ऐसा ना हो, चांद करीब चला जाए उसके, मसाफत कम हो जाए, तो इसका नतीजा ये होगा कि चांद जो है ज्यादा बड़ा हो जाएगा, सूरज छोटा रह जाएगा उसके मुकाबले। अगर चांद यानी जरा और बड़ा होता, मिसाल के तौर पर और बड़ा होता, फासला इतना ना होता, फासले में फर्क होता, उसको ढांप लेता, उसके अंदर क्या होता कि उसकी जो हमारा जो मकनातीसी शुआएं जो कंट्रोल कर रही है सूरज की जमीन को, वो डिसबैलेंस हो जाती। जो जमीन को कंट्रोल कर रही है वो शुआएं डिसबैलेंस कर देती। जो कशिश भी तो है, ये ग्रेविटेशनल पुल बना हुआ है, उसी जमीन और चांद ठहरे हुए हैं सारे के सारे। ये दस्ते जो बंधे हुए हैं कशिश के, इसी साल से सारे अपनी जगह जगह रुके हुए हैं, और जरा भी ये गड़बड़ हो जाए तो ये तो सारा पूरा बिखर जाएगा। जैसे बहुत से लट्टू आप एक मेज के ऊपर नचाएं और अगर उनका बैलेंस बिगड़ जाए तो सारे लट्टू आपस में टकरा जाएंगे। अगर ये जो अल्लाह ने रस्ते खींचे हैं कशिश के, अगर जरा भी इनका बैलेंस बिगड़ जाए तो ये तो सब आपस में टकरा जाएंगे। जब ये चांद सामने आ जाता है सूरज, अगर ये पीरियड थोड़ा सा बढ़ जाए, अगर ये फासले थोड़े से अदल बदल हो जाएं, अगर सूरज ग्रहण ज्यादा देर तक रहे और ये ग्रेविटी से मुतासिर हो, कशिश मुतासिर हो, तो ये तो टकरा जाएंगे आपस में, एक्सीडेंट हो जाएगा। वो कयामत जिसको पता नहीं कब आ जाए, कब टपक जाए, वो लाता वो आ जाएगी। इसलिए अगर इस नजर से आप देखें तो सूरज ग्रहण कितनी खतरनाक चीज है। जमीन की कशिश उस वक्त खतरे में होती है। सूरज और जमीन के बीच में जो कशिश का रबता है, उसके बीच में चांद आ जाता है, किसी वक्त भी डिसबैलेंस हो सकता है यह पूरा नज्म कायनात, और सितारे सजारे आपस में टकरा सकते हैं, और इतना बड़ा ब्लास्ट हो सकता है जो करोड़ों एटम बमों के बराबर हो, ये इतनी छोटी सी बात नहीं है। इसलिए हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है खौफजदा होते हैं, डरते हैं, लर्ज़ब-ए-अंदाम होते हैं, और इसलिए नमाज कुसूर पढ़ने का हुक्म दिया गया कि अचानक आना है क़यामत को तो ला तअतीकुम इल्ला बग़्ता, अचानक वो आएगी। जलजले अचानक आते हैं, कायनात में कोई भी हादसे अचानक होते हैं, क़यामत का हादसा भी अचानक होगा। इंसान इसको समझ नहीं रहा है कि अचानक पकड़ के अंदर जो बात होती है, जो गिरफ्त होती है, पहले से बताने में नहीं होती है। अचानक चेकिंग में जो बात होती है, पुलिस अचानक छापा मारती है, उसमें जिस तरह मुजरिम पकड़े जाते हैं, ऐसी तैयारी करके नहीं पकड़े जा सकते। क़यामत को अचानक ही आना चाहिए। अभी तो इंसान की हिमाकत है कि इंसान ये पूछ रहा है आखिर कब आएगी, डेट फिक्स कर रहा है, दानिश्वरी झाड़ रहा है, चूहा चूहेदान के खटके के नीचे खड़ा है, खटका कब उसकी गर्दन को दबा ले एक सेकंड के अंदर उसको पता नहीं है, और वो बहुत हशाश बशाश खटके के नीचे खड़ा हुआ ये पूछ रहा है आखिर ये खटका गिरेगा कब, उस बड़ा हेमक कौन है, ये कब गिरेगा, वो तो किसी वक्त भी गिर सकता है, और आपकी गर्दन की खैर नहीं होगी उस वक्त, आपकी दानिश्वरी रखी रह जाएगी। तो इंसान कितना बड़ा अहमक है, उसको तो ये सोचना चाहिए कि उस दिन के लिए मेरी तैयारी क्या है, उसकी डेट फिक्सेशन से इसको मिलने वाला क्या है, कि डेट फिक्स करके बता दें, क्योंकि आपको गिनीज बुक में कोई रिकॉर्ड कायम करना है कि क्या आपको सारी चीजों की डेट मालूम है। यस अलूना का कान का हफ्यून आना, आपसे ऐसे पूछते हैं क्यामत के बारे में जैसे आप ये रिकॉर्ड जमा करते रहते हैं, कौन सी तारीख को क्या होना है, कौन तारीख को क्या होना है। कान का हफी, हफी कहते हैं उस आदमी को जो रिकॉर्ड जमा करता है, आदाद शुमार लिखता रहता है कि अजहरुद्दीन ने फला मैच में इतने रन बनाए थे, उसने इतनी सेंचुरी बनाई थी, और फला जगह जो है इतने चव्वों में इतने चव्वे और इतने छक्के लगे थे, बैठ के रिकॉर्ड बनाते रहते हैं, फजूल टाइम बर्बाद करते रहते हैं, ये होते हैं आदमी में हफी, कहते हैं हफी। ये सलून का कान का हफी अनहा, आपसे ऐसे पूछते हैं जैसे आप इसी की तफ्तीश में लगे रहते हैं कि फला चीज कब होगी, फला चीज कब होगी, ये किस डेट को होगी, वो किस डेट को होगी। पैगंबर जो होते हैं उन्हें इल्मे लाइनफा की जरूरत नहीं होती है, पैगंबर तो ये सोचते हैं कि इंसानों की हिदायत का इंतजाम किया जाए, उस दिन के लिए तैयारी की जाए, इससे क्या फर्क पड़ता है कि वो दिन कब आए। हमारी तो आंख बंद हुई नहीं और हमारे लिए वो दिन आ गया, हमारे लिए आंख बंद हुई नहीं, हमारे लिए जमानो मकान के सारे फासले खत्म हो जाते हैं और हम क़यामत में अपने आप को खड़ा पाएंगे। इंसान के लिए मोहलत क़यामत कब तक है, उस वक्त तक है जब तक आप मरते नहीं। जिस रोज आप मर जाए उस रोज से आपकी क़यामत शुरू हो जाती है। मम माता फकत कामत क्यामत हूँ, आदमी समझ रहा है 10 करोड़ साल है, 20 करोड़ साल है क्यामत में, अभी तो बहुत टाइम पड़ा है, बहुत टाइम नहीं, हद से हद 10-20 साल जो आपकी जिंदगी में बाकी है वो है क्यामत में, बस इतनी दूर है क्यामत। वो भी क्या, आप यहां से निकले एक्सीडेंट का मैं और आप कोई भी शिकार हो सकता है,
किसी भी वक्त आदमी की हरकत कल बंद हो सकती है, किसी वक्त कोई हादसा पेश आ सकता है, क़यामत तो हर आन सर के ऊपर खड़ी है। कान यानी कि सकुलत फिस समावात जैसे कोई बूंद टपकने वाली होती है, सकुलत फिस समावात भारी पड़ रही है, टपकने ही वाली है, ला तातीकुम इल्ला बख्ता अचानक आ जाएगी तुम्हारे ऊपर। यस अलूनका कअन्नका हफियुन अनहा आपसे इस तरह पूछते हैं जैसे आप इसी की तफ्तीश में लगे रहते हैं। कुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाह आप कहें कि हाँ उसका इल्म है अल्लाह को है। वलाकिन अक्सर अन्नास ला यअलमून लेकिन अक्सर लोग ये बात नहीं जानते कि किस चीज के पीछे पढ़ना चाहिए और किस चीज के पीछे नहीं पढ़ना चाहिए, ये लोग नहीं जानते। लोग हमेशा जो मालूमात हैं उनको नजरअंदाज करते हैं, जो चीज मालूम है वो ये कि हमें अपने अमाल का हिसाब खुदा के यहाँ देना है, इसकी तो किसी को फिक्र नहीं है, और जो मालूम नहीं है उसको मालूम करने की कोशिश कर रहे हैं, और जो मालूम है उसको तो नजरअंदाज कर रहे हैं, जो मालूम नहीं है उसे मालूम करने की कोशिश कर रहे हैं। वलाकिन अक्सर अन्नास ला यअलमून लोग बिल्कुल नहीं जानते किस चीज को अहमियत देनी चाहिए और किस चीज को अहमियत नहीं देनी चाहिए। कुल ला अमलिकु लिनफ्सी नफ़अ वला ज़र्रन इल्ला माशाअल्लाह आप कहें रसूल मैं अपने आप अपनी जात से अपने लिए किसी नफे और नुकसान के खुद मालिक नहीं, अल्लाह जो चाहता है वो होता है। अल्लाह ने मुझको जो इख्तियारात अदा किए हैं, अल्लाह ने जितना इल्म मुझे दिया है, अल्लाह ने जो कुछ मेरे हवाले किया है बस वो है, अपनी जात से मेरे पास न मेरा इल्म है न मेरा इख्तियार। कुल्ला अमली कुली नफसी नफा मुला जरन पैगम्बरों पर खुदा ताला इसलिए जरर कभी कभी डालता है, नुकसान परेशानियों में पैगम्बर इसलिए पड़ा करते हैं, वरना पैगम्बर तो महबूबान खुदा होते हैं, उनके ऊपर परेशानी पड़ने का कोई सवाल नहीं है। क्यों उन पर परेशानियां पड़ती हैं, क्यों उन पर मुसीबतें आती हैं, क्यों आफतों और तकलीफों का शिकार होते हैं, क्यों आने वाले मसाइब से अपने आप को बचा नहीं पाते हैं? खुदा ताला यही बताना चाहता है कि इस्लाम के पैगंबर खुदा नहीं होते, वो सिर्फ पैगंबर होते हैं। और कौमों के अंदर जो है खुदा और पैगंबर का फर्क नजरअंदाज कर दिया गया है, उनके यहाँ जो राह हिदायत देने के लिए आता है वही खुदा भी होता है। जब कभी दुनिया में बदी फैलती है ईश्वर खुद जो है अवतार लेता है, और तो ये समझते हैं। लेकिन इस्लाम ये बताना चाहता है कि इस्लाम के पैगंबर खुदा नहीं हुआ करते हैं। हाँ खुदा की अता से, खुदा के देने से, खुदा के फजल से अल्लाह ताला उनको इख्तियारात जो कुछ भी अता जितना कर दे बस इतना उनके पास होता है, जितना इल्म खुदा ताला उनको दे दे इतना इल्म उनके पास होता है, जो इख्तियारात खुदा उनको अता करते वो इख्तियारात उनके होते हैं, जात अपनी जात से नहीं बल्कि अल्लाह की अता से होते हैं। और अगर होता ये कि मैं मेरे पास इल्म ज़ाती इल्म गैब होता, मेरे पास अपने आप में हर चीज का वाकिफकार होता, बगैर अल्लाह के बताए मैं हर बात को जान लिया करता, अगर ऐसा होता तो मैं तो अपने ऊपर कोई मुश्किल आने ही नहीं देता, कोई मुश्किल नहीं आने देता। हुजूर इरशाद फरमाते मैं अपने ऊपर कोई मुश्किल नहीं आने देता, जो मुश्किलें मेरे ऊपर आई जिंदगी में तरह तरह की वो क्यों मैं अपने ऊपर आने देता, मैं तो सारी भलाइयां समेट लेता, दुनिया की जितनी भी है सारी भलाइयां समेट लेता। तो भलाइयां तो यकीनन सारी हुजूर ने समेटी है, इसमें कोई शक नहीं है। कुरान करीम कह रहा है इन्ना आतैनाकल कौसर, ए रसूल हमने आपको भलाइयों की नहर अता फरमाई है, तमाम खैर कसीर आपको अता फरमाई है, सारी भलाइयां समेटी है हमारे हुजूर अकदस अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, इसमें कोई शक नहीं है, सारी भलाइयां समेटी हैं। लेकिन यहां आप जो बात फरमा रहे हैं उसका ताल्लुक दायरे वही से बाहर की जो चीजें हैं, जो उमूर दुनिया हैं, जिनमें हुजूर को परेशानियां उठानी पड़ी हैं, बसा औकात हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहद के मैदान में गढ़े में गिरे हैं, आपके दंदाने मुबारक शहीद हुए, आपके जख्म लगे हैं, आपके तलवारें लगी हैं, जख्म आपके लगे हैं, तीर आपके लगे हैं, अगर आप फरमा रहे हैं कि अगर सामने गढ़े हैं उन गढ़ों से मैं बच लेता, अगर मेरे हाथ में ज़ाती इख्तियारात होते, ज़ाती मेरे हाथ में इल्म होता उनसे मैं बच लेता, मुझे ये सदमात ना पहुंचते, मेरी बीवी आयशा के ऊपर तोहमत लगाई गई, मैं कभी गमजदा ना होता और मैं दिल पे कोई ख्याल भी ना आने देता उस बात कि मेरी बीवी आयशा के ऊपर तोहमतें लगी हैं, इफ्क का वाकया हुआ है, मुनाफिकीन ने तरह तरह की तोहमतें लगाई हैं, मैंने एक महीना गमजदा रहा, मैं कभी गमजदा ना होता। अगर ये सारी बातें होती और ये कभी ना होता कि मैं हुदैबिया के लिए हरी लेके जा रहा हूँ, सारे जानवर लेके मैं गया और बाद में मुझे वहीं ज़िबा करने पड़ गए और या लौटाने पड़ गए, अगर ये मालूम होता कि मुश्रिकीन मक्का इस तरह से रोकेंगे ये सारी चीजें, तो मैं ऐसा ना होने देता कभी। जो कुछ भी बामस्तनी सू, जो कुछ भी तकलीफें मुझको पहुंची है,
میرے پاس جو کچھ بھی اللہ نے مجھے اخبار دیا ہے, اللہ نے مجھے بتایا ہے, اللہ نے اظہار کیا ہے, وہی اختیارات میرے پاس ہیں, وہی علم میرے پاس ہے جو میرا اللہ مجھے دیتا ہے, اور جو میرے اختیارات مجھے اللہ نے میرے عطا کیے ہیں, ذاتی میرے اختیار نہیں ہے, ذاتی میرا علم نہیں ہے, اللہ کی عطا سے ہے, اللہ کے اختیار سے ہے. یہاں پر میں ایک تھوڑا سا آپ کو سمجھا دوں, سوال آپ کے ذہن میں کیونکہ پیدا ہو رہا ہوگا, میں آپ کو علم غیب کا مطلب سمجھانا چاہتا ہوں. علم غیب کا مطلب کیا ہوتا ہے جس کی حضور نفی فرما رہے ہیں کہ میرے پاس نہیں, ولو کنت عالم الغیب, میرے پاس نہیں ہے, یہ کس چیز کی آپ نفی فرما رہے ہیں؟ اس چیز کو آپ سمجھیں, کیونکہ اس میں اختلاف رہتا ہے اور لوگ جو ہے اس کی وجہ سے سمجھتے ہیں کہ بہت بڑا مسلمانوں میں اختلاف ہے, حال کوئی اختلاف کی بات نہیں ہے, صرف سمجھنے پر فرق ہے. ولو کنت عالم الغیب, علم غیب کس چیز کا نام ہے, اس کو آپ سمجھیں. کسی چیز کو اگر میں دیکھ کر کے جانوں تو یہ علم غیب نہیں ہے. اس نے یہ مائک رکھا ہے, میں کہہ دوں یہ مائک رکھا ہے, یہ علم غیب نہیں ہے. چکھ کے جانوں کہ یہ کھٹی ہے یہ میٹھی ہے تو یہ علم غیب نہیں ہے. سونگھ کے جانوں تو وہ علم غیب نہیں ہے. آنکھ سے دیکھ کے جانوں تو وہ علم غیب نہیں ہے. یا اپنے آپ کو چھو کے میں جانوں, میری آنکھ بند ہے, میری زبان بھی بند ہے, میرے کچھ سب چیز بند, لیکن کوئی چیز چل رہی ہے میرے اوپر اور میں سمجھ لوں کوئی کیڑا چل رہا ہے تو یہ علم غیب نہیں. لمس سے میں جان لوں یا سن کے جان لوں کہ کوئی باجا بج رہا ہے کہیں دور, کوئی گانا ہو رہا ہے, تو یہ علم غیب نہیں ہے. کان سے, آنکھ سے, ناک سے, زبان سے, ذائقے سے, چھو کے, یعنی میرے جو حواس ہیں ان سے اگر میں کوئی چیز جانتا ہوں تو یہ علم غیب نہیں ہے. اس میں میں نے اپنے حواس کو بیچ میں واسطہ بنایا ہے. یہ تو ایک جنرل علم ہے, یہ تو ہر آدمی کو معلوم ہے, ان چیزوں سے جانتا ہی ہے. اسی طرح سے انفارمیشن سے اگر میں کسی چیز کو جان لوں, لندن میں نے دیکھا نہیں ہے لیکن میں کہوں کہ لندن ہے, تو یہ علم غیب نہیں ہے, کیونکہ انفارمیشن ہے, مجھے لوگوں نے بتایا ہے, لوگوں نے مجھے بتایا ہے, یہ علم غیب نہیں ہے, یہ انفارمیشن ہے. یا ٹی وی کے اوپر میں دیکھ لوں تو یہ علم غیب نہیں ہے بلکہ یہ اظہار ہے کہ میرے سامنے لندن ظاہر ہو گیا ہے, کھل گیا ہے, یہ اظہار ہے. اور اگر کسی نے مجھے بتایا ہے تو یہ اطلاع ہے, یہ علم غیب نہیں ہے. اور اسی طرح مستقبل کی ہر بات اگر میں تجربات اور عقل کے ذریعے جانتا ہوں تو وہ علم غیب نہیں ہے. میں چاہے اسٹوک کے اوپر رکھ دوں کھلانے کے لیے اور میں کہوں پانچ منٹ بعد پانی کھولنے لگے گا تو یہ علم غیب نہیں ہے, حالانکہ اس کو میری آنکھ نے دیکھا نہیں ہے, میرے کان نے سنا نہیں ہے, میری ناک نے سونگا نہیں ہے, لیکن تجربہ چونکہ میرے اس کے بیچ میں ہے اس لیے وہ علم غیب نہیں. عقل میری, میرے تجربات, میری ناک, میرا کان, میری آنکھ, کسی کا انفارمیشن یا کوئی اظہار اگر بیچ میں آ جاتا ہے تو وہ علم غیب نہیں ہوتا, بلکہ وہ دوسرے کے بتانے سے ہے, وہ اظہار ہے, وہ چکھنے سے ہے, وہ سونگنے سے ہے. حضور اقدس علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا علم عطا فرمایا کہ پوری مخلوقات میں, پوری کائنات میں کسی کو اللہ تعالیٰ نے عطا نہیں فرمایا. لیکن یہ حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنا کوئی ذاتی خاصہ نہیں تھا بلکہ اللہ کی عطا تھا, اللہ نے بتایا, اللہ نے اطلاعات دی, یا تو انفارمیشن تھا. حضور کو اللہ نے بتایا کہ یہ جنت تھی, یہ دوزخ ہے, یہ جنت ہے, یہ حشر ہے, یہ نشر ہے, ساری چیزیں آپ کو معلوم ہوئی, آپ نے ہم کو بتائی. اللہ کے بتانے سے آپ کو معلوم ہوئی, آپ کے بتانے سے ہمیں معلوم ہوئی, آپ نے ہمیں انفارم کیا, اللہ نے آپ کو انفارم کیا بطریق وحی. یہ انفارمیشن ہے, ورنہ اگر یہ مان لیا جائے کہ حضور اقدس علیہ الصلوۃ والتسلیم کو ساری چیزیں بغیر انفارمیشن کے معلوم ہیں تو پھر جبریل کے آنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. وہی کاہے کے لیے آتی, وہی کیوں آتی ہے, جبریل کیوں آتے ہیں؟ ظاہر انفارمیشن کے لیے آتے ہیں. اللہ بتاتا ہے تو حضور جانتے ہیں, اللہ کے بتانے سے جانتے ہیں, اللہ کے دینے سے جانتے ہیں, اللہ کے اظہار کرنے سے جانتے ہیں. تو اصل علم کس کا ہوا؟ اللہ کا ہوا, اصل علم اللہ کا ہوا. اور حضور اقدس علیہ الصلوۃ والتسلیم کو ہم یوں کہیں گے کہ آپ کو علم غیب ہے, لیکن یوں نہیں کہیں گے کہ آپ عالم الغیب, یہ نہیں کہیں گے. علم الغیب تو اللہ تبارک تعالیٰ ہے, لیکن علم غیب آپ کو ہے اس لیے کہ اللہ نے آپ کو دیا ہے, اللہ نے آپ کو دیا ہے. یا اطلاع علی الغیب ہے کیونکہ اللہ نے آپ کو اطلاع دی ہے. یہ اظہار علی الغیب ہے کیونکہ اللہ نے آپ کے اوپر غیب کو ظاہر کیا ہے. یہ اظہار ہے, انفارمیشن ہے, نیو خبر ہے, یا اطلاع ہے, یا کچھ بھی ہے, تو اس کو ہم لفظ کا فرق ہے, صرف ایک لفظ کا فرق ہے, اتنا بڑا اختلاف نہیں. کوئی آدمی کہتا ہے کہ نہیں, اطلاع الغیب کو ہم علم غیب بھی کہہ سکتے ہیں, جو مطلع الغیب ہے اس کو ہم عالم الغیب بھی کہہ سکتے ہیں, تو یہ خالی ایک لفظ کا جھگڑا ہے. حقیقت میں کوئی جھگڑا نہیں ہے, کسی مسلمان کے اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ حضور اقدس علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اللہ تبارک تعالیٰ نے کائنات کے وہ علوم عطا فرمائے جو مخلوقات نے کسی کو نہیں عطا کیے. وہ تفصیلی علوم آپ کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے. میں نے ابھی آپ کے سامنے جو علامات قیامت بتائیں, حضور اقدس علیہ الصلوۃ والتسلیم تو خود اسی آیت سے پہلے جو آیت آ رہی ہے اس میں آپ دیکھیں کہ حضور اقدس تو ہمارے آج کے حالات کو اتنی وضاحت کے ساتھ بیان فرما رہے ہیں جو بغیر نگاہ رسالت کے کوئی بیان ہی نہیں کر سکتا ہے, بتا ہی نہیں سکتا ہے. حضور اقدس علیہ الصلوۃ والتسلیم جو ہے تمام امت کے احوال, تمام آنے والے فتن, قیامت کے قریب جو کچھ حادثات پیش آنے والے ہیں, سب کتنی تفصیل کے ساتھ آپ بتاتے ہیں.
اور کتنی چیزیں آپ ہیں، تو یہ ساری چیزیں اس بات کا ثبوت ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو علم غیب کے اوپر مطلع فرمایا، ان کے اوپر غیب کو ظاہر فرمایا، اور اس کی صلاحت قرآن کریم میں. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَٰكِنَّ اللَّهَ يَخْتَصُّ بِرُسُلِهِ مَن يَشَاءُ، خدا تعالیٰ کسی پر اپنے غیب کی اطلاع نہیں دیا کرتا مگر جس رسول کو چاہے وہ چن لیا کرتا ہے. وَلَٰكِنَّ اللَّهَ يَخْتَصُّ بِرُسُلِهِ، قرآن کریم میں صراحت کے ساتھ ہے، اور قرآن کریم میں صراحت کے ساتھ ہے، عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا، اللہ عالم الغیب ہے، وہ اپنے غیب کو کسی پر ظاہر نہیں کرتا، الا من ارتضى من رسول، مگر اپنے جس رسول سے وہ راضی ہو. تو ظاہر ہے ہمارے رسول سے بڑے مرتضی و مصطفیٰ کون ہے، اللہ نے ان کے اوپر غیب کو ظاہر فرمایا، اللہ نے ان پر غیب کی اطلاعات فرمائی، لیکن یہ کہ وہ غیب اللہ کا اپنی ذات سے ہے، اللہ کو کسی نے نہیں دیا ہے، اور ہمارے حضور کے پاس جو ہے وہ اللہ کی عطا سے ہے، آپ کی اپنی ذات سے نہیں. یہ فرق ہے، اس فرق کو رکھنا پڑے گا. اور یہ کہ اللہ نے آپ کو اور اللہ کے پاس جو علم اتنا ہے جو کہ حارث نہیں ہے، ہمیشہ سے ہے، ہر چیز کا ہے، ہر چیز کا ہے، اور حضور کے پاس اتنا علم ہے جتنا اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا ہے، حضور کے پاس اتنا ہے. اللہ کا علم لامحدود ہے، حضور کا علم محدود ہے، اللہ کا علم ذاتی ہے، حضور کا علم اللہ کی عطا سے ہے. یہ سارے فرق ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے علم کو جو ہے حضور کے اوپر ظاہر فرمایا، اور ان معلومات سے اس کا جو تعلق ہوتا ہے، یہ ایک ذرا باریک سی بات ہے جو اگر آپ سمجھ میں آ جائے تو سارے اختلاف آپ کی سمجھ میں آ جائے گا. معلومات سے اس علم کا جو تعلق ہوتا ہے یہ وقتی ہوتا ہے، جیسے کہ کمپیوٹر ہوتا ہے، کمپیوٹر مائنڈ ہوتا ہے، کمپیوٹر مائنڈ میں ساری معلومات موجود ہوتی ہیں، لیکن آپ کا جو کمپیوٹر سیٹ ہے جب اس کے اوپر آپ اپنا کی کوئی فٹ کرتے ہیں تو وہ اس خزینہ معلومات سے اس میں آنی شروع ہو جاتی ہے، اس کمپیوٹر نالج سے وہ آپ کے سیٹ میں آنا شروع ہو جاتی ہے. ایسی حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم جب چاہتے اس خزینہ معلومات سے اس کا تعلق کر کے معلومات حاصل آپ کو ہو جاتی تھی. اللہ آپ کا تعلق تو عالم الغیب سے تھا، اور حضرت جبریل آپ کے پاس آتے تھے، اور محبت وحی تھے آپ رسول خدا علیہ الصلوۃ والتسلیم، اور ظاہر ہے کہ اس خدا سے آپ کا براہ راست سلسلہ تھا جو عالم الغیب ہے اور جس کے سامنے کوئی چیز بھی پوشیدہ نہیں ہے. لہٰذا آپ کو جس چیز کی جب ضرورت ہوئی اللہ تعالیٰ نے آپ کے اوپر ظاہر فرمایا، اللہ تعالیٰ نے جو ہے آپ کو مطلع فرمایا، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ غیوب عطا فرمایا جو پوری مخلوقات میں اولین و آخرین میں کسی کو نہیں عطا کیے گئے. یہی اہل سنت کا عقیدہ ہے، اور یہی ایک مسلمان کو رکھنا چاہیے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو جو علوم تشریعی میں تو سارے علوم آپ کو دیے گئے، لیکن علوم تکوینی میں بھی وہ اتنے علوم عطا کیے گئے جو کسی مخلوق کو نہیں عطا کیے، علوم تکوینی میں بھی، اور جو اللہ نے آپ کو عطا فرمائے. تو آپ جو یہاں نفی فرما رہے ہیں، ولو کنت عالم الغیب فرما رہے ہیں ذاتی، یہ میرے پاس علم غیب نہیں ہے کہ مطلب یہ اپنی ذات سے نہیں ہے بلکہ اللہ کی عطا سے. لست اکثرت من الخیر وما مسنی السوء، اور مجھے کوئی برائی نہ پہنچتی، ان انا الا نذیر و بشیر لقوم یؤمنون، میں تو صرف ایک ڈرانے والا، میں کوئی معلومات کا کمپٹیشن تھوڑی کر رہا ہوں، مجھے ڈیٹ پوچھ رہے ہو، باتیں پوچھ رہے ہو، ساری باتیں، اس لیے دنیا میں تھوڑی آیا ہوں، رسول دنیا میں اس لیے تھوڑی آتے ہیں، کوئی کوئز تھوڑی ہو رہا ہے دنیا میں کہ سوال تم کرو جواب میں دوں، اس لیے تھوڑی آیا ہوں. میں تو ہدایت دینے کے لیے آیا ہوں، میں تو لوگوں کو دوزخ سے ڈرانے کے لیے آیا ہوں، میں تو جنت کی بشارت دینے کے لیے آیا ہوں. ان انا الا نذیر و بشیر، میں ڈرانے کے لیے آیا ہوں، میں بشارت دینے کے لیے آیا ہوں، ہر ایک کے لیے نہیں، لقومی یؤمنون، جس کے دل میں ایمان کی چنگاری ہوتی ہے، ڈرانا اور بشارت بھی اسی کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے. ان انا الا نذیر و بشیر لقومی یؤمنون، ہر ایک کو تو میں ڈرا بھی نہیں سکتا، اور ہر ایک کو تو میں ہدایت بھی نہیں دے سکتا. رسول خدا علیہ الصلوۃ والتسلیم اپنے چچا حضرت ابو لہب ہی کو، اگر ابو لہب جو ہے کافر کے کافر مر گئے، آپ کے چچا تھے، کیا حضور کی خواہش نہ ہوگی کہ آپ کو ہدایت دیں، ابو لہب کو ہدایت دیں؟ ابو طالب جو آپ کے پیارے چچا تھے، جن سے آپ کو بہت محبت تھی، وفات کے وقت آپ تشریف لے گئے حضرت ابو طالب کے پاس اور کہا چچا آپ اسلام قبول کر لیجیے، کلمہ طیبہ پڑھ لیجیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، بہت محبت تھی جناب ابو طالب سے. اور واقعہ یہ ہے کہ جناب ابو طالب نے حق ادا کر دیا اسلام کی نصرت کا، اور رسول خدا علیہ الصلوۃ والتسلیم کی محبت کا حق آپ نے ادا کر دیا. آخری وقت آپ گئے تو آپ نے فرمایا، شیب ابی طالب کے بعد جب باہر تشریف لائے جناب ابو طالب، تو آپ نے کہا کہ چچا اسلام قبول کر لیجئے تاکہ قیامت میں اللہ کے حضور میں آپ کے لیے کچھ کہہ سکوں. خاموش رہے جناب ابو طالب اس کے اوپر، آپ کی عین خواہش تھی کہ جناب ابو طالب کلمہ پڑھ لے، لیکن خاموش رہے. آس پاس جتنے سرداران قریش بیٹھے تھے ان کے اوپر نگاہ ڈالی، اور آخری الفاظ جو انہوں نے ادا کیے وہ یہ تھے کہ علی ملت عبد المطلب، میں عبد المطلب کے دین پر جان دے رہا ہوں. یہ آخری الفاظ انہوں نے ادا کیے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے اس طرح واپس ہوئے کہ آپ کی آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے تھے اور آپ آنسو پوچھتے ہوئے آ رہے. تو نذیر اور بشیر بھی حضور اس کے لیے ہیں جس کے دل میں ایمان کی چنگاری پوشیدہ ہے، اللہ تعالیٰ جس کی ہدایت کا فیصلہ فرماتا ہے،
उसी के लिए जिसके अल्लाह ताला हिदायत देने का फैसला फरमाता है उसी के लिए नजीर बशीर है। और जो आदमी सिरे से जो है अंदर ईमान ही जिसके नहीं है तो उसके लिए फरमा दिया गया कि अल्लाह ताला ही मुसाइदर, ऐ रसूल आप किसी के ठेकेदार नहीं है, यानी किसी की हिदायत देने के लिए कि आप करके ही छोड़े हिदायत पहुंचा के ही छोड़े जन्नत में, ऐसी कोई जिम्मेदारी आपके ऊपर नहीं है। अल्लाह ताला ही वकील, आप तो बताएं पहुंचाएं पैगाम, जिसकी किस्मत में अल्लाह की जन्नत को पाना है, रजामंदी को पाना है वो पाएगा, और जिसकी किस्मत बर्बाद होना है वो बर्बाद हो जाएगा। उसी को नज़ीरुन, मैं तो सिर्फ डराने वाला और बिशारत सुनाने वाला हूँ उस कौम के लिए जो ईमान रखती है, जिसके दिल में ईमान है, ईमान की चिंगारी, ईमान का शोला फरोजा है, उसके लिए मेरी मेरा डराना है, उसी के लिए मेरी बिशारत है। कोई सवाल इस दर्श के बारे में? जी अहदीस में ये बात पहले आ चुकी है कि हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो वही आई है वो सब के सब कुरान नहीं है, यानी कुरान में सारी वही नहीं है आपके ऊपर जो आई। वही मतलू वही गैर मतलू दो तरह की वही आपके ऊपर आई है। कुछ वही वो है जो कुरान में पढ़ी जाती है, तिलावत की जाती है, और बेशतर हिस्सा वही का वो है जो कुरान में तिलावत नहीं किया जाता। अहदीस जितने भी हैं सारी सारी वही तो है, जितनी भी अहादीस हैं जो हुजूर अकदस असद तस्लीम की जो सैकड़ों हजारों बल्कि लाखों अहादीस हैं वो सारी की सारी वही से आई हैं। तो कुरान करीम ही की जो 6000 आयतें हैं सिर्फ यही वही नहीं है, बल्कि हुजूर का हर कौल हर फेल जो कुछ भी जिंदगी में आपने किया है वो अल्लाह की तरफ से वही होकर आया है, वो सब वही है। हमें और मुनकिरीन हदीस में फर्क यही है, जो हदीस के मुनकिर हैं वो कुरान को तो वही मानते हैं लेकिन बाकी हुजूर के अकवाल और फाल अमाल जो है उनको कहते हैं आप तो एक आम इंसान की तरह से थे लिहाजा वो हमारे पर लागू नहीं होते। हम इस बात को नहीं मानते, हम ये कहते हैं कि हुजूर के सारे अकवाल और अफाल और अमाल जो कुछ भी थे वो भी वही थे, वो भी अल्लाह की तरफ से आए थे और आप अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते थे। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वही युहा, कुरान करीम की सराहत है, ये मेरा रसूल अपनी अपने जी से कुछ नहीं कहता है, ये एक वही होती है जिसको की जाती है, तो कुरान करीम में सराहत है। लिहाजा जितनी भी आपने क्यामत के बारे में पेशगोईयां की हैं, जितनी चीजें मैं आपने बताई हैं, ये सारी की सारी वही के जरिए आपको मालूम है, पूरी वही हुआ आपके ऊपर। اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا اننا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله